हेलो दोस्तों, मेरे पास Redmi का Note 10 Pro एक फिर से एक मॉडल आया है जो कि नो साउंड प्रॉब्लम में है। ये देखिए Note 10 Pro इसका मॉडल है और इसमें साउंड कहीं भी नहीं आ रहा है दोस्तों। मैं आपको चेक करा देता हूँ साउंड। ये देखिए मैं रिंगर चेक करा देता हूँ दोस्तों। ये रिंगर में कहीं भी इसमें साउंड वर्क नहीं कर रहा है। रिंगटोन आप देख लीजिए, इसमें साउंड नहीं आ रहा है, बिल्कुल भी कहीं साउंड नहीं आ रहा है। ये Note 10 Pro Max में और Redmi Note 10 में सेम प्रॉब्लम होती है दोस्तों। ये देखिए Note 10 Pro है, ये इसका मॉडल है Redmi का, जो Qualcomm IC लगी हुई होती है हमारी इसमें दोस्तों। जल्दी से हम इसको फ़ोन को खोल लेते हैं। हॉट एयरगन की वजह से इसका जो ग्लास होता है दोस्तों वो कांच का होता है। इसको आपको गर्म करके ही खोलना है। अगर आप इसको गर्म करके नहीं खोलोगे तो आपका जो बैक ग्लास है वो ब्रेक हो जाएगा। आपको मैंने वीडियो की स्पीड को बढ़ा दिया है दोस्तों, क्योंकि फ़ोन ओपन करने में खोलने में टाइम लगता है, वीडियो लंबा ना हो जाए जिससे। दोस्तों नॉर्मल सभी फ़ोन टेक्नीशियन जो है वो फ़ोन को खोल ही लेते हैं। दोस्तों एक बात ध्यान रखें, जो इसका जो फिंगरप्रिंट का पत्ता होता है दोस्तों, इसमें ऑलरेडी पहले से ही कटा हुआ है। किसी टेक्नीशियन ने खोलते हुए इसको पत्ते को काट दिया, तो उसका ध्यान रखते हुए फ़ोन को खोलना है। अब जल्दी से देखिए, हम इसके सारे कैमरास को उसको मदरबोर्ड से अलग कर लेता हूँ। जो मेरे कैमराज़ हैं वो जिससे कि ख़राब ना हो जाए वर्क करते हैं, इसलिए सारे कैमरे को हमें पहले ही से ही निकालना होगा। और देखिए दोस्तों, ये जो किसी टेक्नीशियन ने साउंड आईसी पे वर्क किया है उससे ये बन नहीं पाया सेट। मैं आपको माइक्रोस्कोप में इसको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये हमारी साउंड आईसी है, जहाँ ये हमारी 2 रजिस्टर लगी हुई हैं, जो 2 आमने सामने ब्लैक कलर के रजिस्टर हैं दोस्तों। यही हमारी साउंड आईसी की रजिस्टर हैं दोस्तों। ये हमारी मेन आईसी है दोस्तों। होता क्या है कि हमारा जो साउंड का जो प्रिंट होता है, जो हमारा साउंड आता है वो सीपीयू से बन के आता है दोस्तों। जब तक सीपीयू कमांड नहीं देगा तो हमारी जो साउंड आईसी है वो हमारा साउंड को नहीं बनाएगी, साउंड को डिकोड नहीं करेगी दोस्तों। हमें इसका जो सीपीयू है वो हमें इसको बनाना है दोस्तों। देखिए ये सारा छिड़ा हुआ है, फ़ोन पे अच्छे से वर्क किया गया है दोस्तों। पहले हम इसका सीपीयू बनाएंगे, उसके बाद ही इसकी ट्रेसिंग करेंगे कि कहाँ पे सीपीयू बनाने के बाद भी अगर साउंड नहीं आता है तो हमें इसकी साउंड आईसी भी रिप्लेस करनी पड़ सकती है दोस्तों। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा कैसे हम इसके साउंड को बनाते हैं। वीडियो में बने रहें। जल्दी से हम इसके सीपीयू की निकालने की जगह बना लेते हैं। इस पतरे को हम काट लेते हैं दोस्तों, बहुत ध्यान से काटना है। अगर हमारा जो ब्लेड है वो अगर सीपीयू में घुस गया तो हमारा फ़ोन परमानेंट डेड हो जाएगा। जितनी जगह हमको चाहिए सीपीयू निकालने के लिए उतनी ही हमको काटनी है, अदरवाइज़ जो स्टेंसिल जो पतरा है उसको नहीं काटना है दोस्तों। तो कवरिंग के लिए होता है। और जो हमारे पतरा जिस प्लेट पे लगा होता है वो प्रिंट भी अपने साथ उखाड़ के ले आता है दोस्तों। देखिए मैंने इसको पतरे को काट लिया है। आपको करना क्या है कि इसको प्लास की मदद से हल्के हल्के हटाना है। और जो हमारा ये अगर प्रिंट साथ में उखड़ जाता है दोस्तों, ये देखिए हमारा जो प्रिंट साथ में पतरे के साथ में उखड़ जाता है। कोई प्रिंट ना निकले इस तरीके से निकालना है। और जो अगर प्रिंट निकल जाए तो हमें उसे यूवी मार्क्स से मार्क्स कर देना है, जिससे कि हमारा प्रिंट ख़राब ना हो दोस्तों। इसके साइड में जो प्रिंट होता है, ये देखिए ये प्रिंट जो होते हैं, ये लाइनें होती हैं दोस्तों, ये ख़राब होने का डर होता है। आप अगर पहले तो चेक कर लीजिए कोई पतरा निकालते हुए ब्रेक तो नहीं हुई। अगर ब्रेक हो गई तो उसको बना दीजिए, अगर ब्रेक नहीं हुई तो उसको यूवी लगा के वो प्रॉपर से बंद कर दीजिए दोस्तों। ना इसमें ग्लू जाएगी। और इसको ड्राई कर दीजिए। मैंने ड्राई कर लिया, देखिए दोस्तों। मैं इसको यूवी लाइट की मदद से सुखा लेता हूँ। ये हमारी जो यूवी मार्क्स है वो प्रॉपर से सूख गई है। अब दोस्तों हमें सीपीयू दोस्तों Note 10 Pro में एक अच्छी बात यह है कि इसमें ना सीपीयू उठाने की जगह बहुत अच्छी है। यहाँ देखिए पूरी की पूरी जो सीपीयू उठाने की जगह है वो बहुत अच्छी तरीके से हमारा सीपीयू निकल जाएगा बाहर। हम इसके ऊपर फ्लक्स डालेंगे और हीट हमारी होगी 330 और एयर होगी 25 पे। और दोस्तों कितने टाइमिंग में हमें सीपीयू उठाना है ये मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा दोस्तों। वीडियो में बने रहें, वीडियो को लास्ट तक देखें, क्योंकि इसमें जो टाइमिंग होती है दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है सीपीयू को निकालने के लिए। क्योंकि कुछ हमारे टेक्नीशियन भाई होते हैं
वो सीपीयू को 2 मिनट 3 मिनट तक हीट कर देते हैं और उनका सीपीयू ख़राब हो जाता है दोस्तों। यही इंपॉर्टेंट होता है कि हमें सीपीयू को कितने टाइमिंग में बाहर निकालना है, कैसे बाहर निकालना है। देखिए दोस्तों, जब हम सीपीयू उठा लें तो उसको एकदम से नहीं उठाना है, पहले उसको थोड़ी देर ठंडा करते हैं, उसके बाद ही फ्रीज़र से उठा के अलग रखते हैं। अब दोस्तों हमारी दूसरी स्टेप आती है क्लीनिंग की। दोस्तों क्लीनिंग मस्ट है, जितनी अच्छी आपकी क्लीनिंग होगी उतना ही आपके सक्सेसफुल होने के चांस ज़्यादा होंगे दोस्तों। आप जितना अच्छे से क्लीन कर लेंगे बिना प्रिंट को डैमेज किए, उतना ही बढ़िया सा आपका सीपीयू बनेगा और आपके सक्सेसफुल होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं दोस्तों। सीपीयू में क्या होता है कि सीपीयू बनाते वक्त हमारा फ़ोन डेड भी हो जाता है। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। वीडियो की स्पीड मैंने दोस्तों थोड़ी सी बढ़ा दी है, उस पर ना जाएं। आपको आराम आराम से जो इसकी क्लीनिंग होती है वो आयरन की मदद से इसको क्लीन करना है, और हॉट आयरन की मदद से भी आप इसको, एसएमडी की मदद से भी आप इसको क्लीन कर सकते हैं, लेकिन उसमें रिस्क ज़्यादा होता है। जो हमारी पावर आईसी होती है सीपीयू के पीछे लगी हुई होती है, वो ख़राब होने का चांस ज़्यादा हो जाता है। अगर आपका हैंड फिनिश अच्छा है, आप अच्छे से कर सकते हो, तो आप ब्लोअर की मदद से भी कर सकते हो। लेकिन हमारा जो आयरन की मदद से करेंगे तो हमारी जो पीछे इसके आईसी लगी हुई है, देखिए हमारा जो ग्लू है, इसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे तो हमारी आईसी जो है वो ख़राब नहीं होगी और हमारे सक्सेसफुल होने के चांस ज़्यादा रहेंगे दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और कहीं से भी मेरी वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लास्ट तक देखें दोस्तों। ये देखिए हमारे जो नॉन हेल्थी प्रिंट है वो ब्लैक हैं। ये जो ब्लैक प्रिंट होते हैं ना हमारे दोस्तों, ये हमारे जो ब्लैक प्रिंट होते हैं यही हमारी सीपीयू की ख़राब होने की वजह होते हैं। ये जो हमारे ब्लैक प्रिंट है जिनको हमको फिर से रीसोल्ड करना होता है दोस्तों। जब तक ये ब्लैक है तो हमारा सीपीयू या हमारा जो भी सेक्शन के हमारे प्रिंट ड्राई हो जाएंगे, वही सेक्शन हमारा काम करना बंद कर देगा। लाइक दिस आपका नेटवर्क हो गया, वाईफाई हो गया, कैमरास हो गया, टच हो गया, या तुम्हारा साउंड हो गया दोस्तों। जो भी नेटवर्क, जो भी सेक्शन हमारा होगा ड्राई होगा, वो काम करना बंद कर देगा दोस्तों। तो इस कंडीशन में हमें सबसे पहले जो होता है हमें सीपीयू ही रिबॉल करना होता है। अगर आपका हैंड फिनिश अच्छा है तो आप सबसे पहले क्या करना है, आपको सीपीयू ही रिबॉल करना है ना। जैसे कि अभी टेक्नीशियन ने इस पर वर्क किया, वो फेल हो गया, और देखिए उसने साउंड आईसी पे भी वर्क किया। जो भी टाइम है उसका वेस्ट हुआ होगा 3 घंटे 4 घंटे, तो हमें क्या करना है, टाइम वेस्ट नहीं करना है और काम को सीख के करना है। देखिए दोस्तों, हमें इसके अच्छे से हमें पीपीटी लगा के इसको रीसोल्ड करना है बहुत अच्छे से हमें सीपीयू को। जितना अच्छा से हमारे प्रिंट रीसोल्ड हो जाएंगे दोस्तों, उतने अच्छे से हमारा सीपीयू बनेगा और हमारे सक्सेसफुल होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। अच्छे से क्लीन कर लेना है, किसी भी विक की मदद से, कोई सा भी विक लेके आप क्लीन कर लें। ज़्यादा प्रेशर ना दें जिससे प्रिंट ख़राब हो जाए, हल्के प्रेशर से। ये देखिए बिल्कुल हमारा चांदी की तरह चमक गया। ऐसे ही हमारा जो प्रिंट है वो सारे के सारे प्रिंट ऐसे ही चमकने चाहिए दोस्तों। ब्लैक प्रिंट कोई भी ना हो। अगर ब्लैक प्रिंट है तो आप बारीक आयरन की मदद से उसको शोल्ड करके दोबारा से क्लीन कर सकते हैं, और अच्छे से हमें सारे के सारे प्रिंट, क्या है वो ग्राउंड हो या फिर एनसी हो, कोई भी प्रिंट हो, उसको छोड़ना नहीं है। सारे प्रिंट काम के ही होते हैं दोस्तों। अगर आपका वो ग्राउंड प्रिंट निकल जाए तो उसको बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बस इतना होता है। बाकी आपको सारे प्रिंट। और देखिए दोस्तों, अब हम सीपीयू को भी क्लीन कर लेते हैं दोस्तों। सीपीयू भी हमारा ड्राई हो जाता है, ब्लैक हो जाता है दोस्तों। इस पर जितने भी ग्लू है हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे, और ग्लू हमको ऐसे साफ़ करनी है दोस्तों ये कि जिससे हमारे प्रिंट की हमारे जो सीपीयू की जो स्किन है वो ख़राब ना हो। अगर सीपीयू की स्किन आपकी ख़राब हो गई है, स्क्रैच आ गए, तो दोस्तों आपका सीपीयू ख़राब, हमेशा के लिए ख़राब हो सकता है और सक्सेसफुल नहीं होगा। जब आप इसको रीबॉल करेंगे तो आपकी रीबॉलिंग भी ढंग से नहीं होगी दोस्तों। ध्यान रखें, जैसे हम जितनी स्पीड मैंने वीडियो की अप की हुई है, साउंड में रूम पे जाके लगाता हूँ वीडियो पे दोस्तों, तो ध्यान रखें कि आप हल्के हाथ से करें बहुत। इसको बनाने में 1 से 1.5 घंटा 2 घंटा लगा दें, लेकिन काम बहुत ही एहतियात से करें कि जिससे हमारी ना तो सीपीयू के प्रिंट ख़राब हो ना स्किन ख़राब हो। हमको ऊपर ऊपर रगड़ना है, गड्ढा नहीं बना देना है, हल्के हल्के हमको रगड़ के जो क्लीनिंग है वो अच्छे से करनी है दोस्तों। यही नहीं, अगर आपने ये काम अच्छे से कर लिया तो आप किसी भी मॉडल का, आप लाइक किसी भी सीपीयू को बना सकते हो दोस्तों। अगर आप वीडियो पूरी देखेंगे तो मैंने स्टेप बाय स्टेप इसमें सारी चीज़ें बताई हैं सीपीयू को। अब देखिए दोस्तों, हमारे जो नॉन हेल्थी प्रिंट है वो ब्लैक है,
अब हमें इस पर PPD लगाना है और PPD लगा के हमें इसे अच्छे से रीशोल्ड करना है दोस्तों। अब किसी आयरन की मदद से किसी भी टेम्परेचर पे इसको रीशोल्ड कर सकते हैं। 300 से कम टेम्परेचर होना चाहिए, 350 से ऊपर नहीं होना चाहिए, वरना CPU आपका डैमेज हो सकता है। जो प्रिंट हमारे रह जाएंगे दोस्तों, हमको दोबारा PPD लगा के उस पर इस तरीके से उनको रीशोल्ड करना है। दोस्तों हमारे जो प्रिंट है वो चांदी की तरह चमकने चाहिए, बिल्कुल जैसे चांदी चमकती है। ब्लैक प्रिंट होगा तो आपका CPU सक्सेसफुल होगा ही नहीं दोस्तों, क्योंकि इसमें सारे के सारे हमें रीशोल्ड करने हैं, प्रिंट रिपेयर ही करने होते हैं दोस्तों इसमें। दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, वीडियो को एडिट करना पड़ता है दोस्तों। अब बिना सब्सक्राइब किए हुए, बिना लाइक शेयर किए हुए चले जाते हो दोस्तों। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें प्लीज़, और वीडियो को लाइक और शेयर करें। ये देखिए दोस्तों, मैंने जहाँ जहाँ हमारे प्रिंट ब्लैक हैं उस पर दोबारा से हमें PPD लगा के, PPD 180 आपको यूज़ करनी है। मैकेनिक की हो, E2UL की हो, या किसी भी ब्रांड की, अच्छे ब्रांड की PPD होगी दोस्तों, उससे भी फ़र्क पड़ता है। आपका बॉल ऊपर नीचे नहीं होगा, बॉल बढ़िया से बनेगा। इसमें मैंने रिवॉल्विंग भी बताई है कि आपको रिवॉल्विंग कैसे करनी है दोस्तों। ये देखिए, आप वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको रिवॉल्व करना भी आ जाएगा। देखिए हमारे सारे प्रिंट ब्लैक जो थे वो बिल्कुल वाइट गोल्ड हो चुके हैं। अब हम इसको दोबारा से विक्स से साफ़ करेंगे। ज़्यादा जोर नहीं लगाना है, बहुत हल्के हाथ से इसको क्लीन करना है। अच्छे से क्लीन हो जाता है दोस्तों, हल्के हाथ से क्लीन हो जाता है। थोड़ा सा पेस्ट और लगा के दोबारा से क्लीन करेंगे। जो हमारे प्रिंटर छोटे बड़े होंगे वो सब एक साथ हो जाएंगे। अब इसको हम दोस्तों ये कॉटन की मदद से साफ़ करेंगे। देखिए दोस्तों, हमारा जो CPU है बिल्कुल ओके कंडीशन में है, कोई प्रिंट डैमेज नहीं है, कोई स्क्रीन डैमेज नहीं है। एक बार में रिवॉल्व करेंगे, एक बार में लगाएंगे और एक बार में ही डन करेंगे दोस्तों। यहाँ देखिए, इसकी चारों साइडों से भी आपको CPU को साफ़ करना है, अच्छे से साफ़ कर लेना है। देखिए दोस्तों, अब आपको ये रिबॉलिंग करना है दोस्तों। रिबॉलिंग पे आपका जो टेम्परेचर रहेगा वो 290 रहेगा और एयर 2 पे रहेगा। ये हमारा CPU रिवॉल्व हो चुका है। 183 हमने PPD यूज़ की है, और अब हम अपने CPU को निकाल के दोबारा से फ्लक्स लगा के हम इसको एक बार और हीट देंगे। ये देखिए, हमारा CPU बिल्कुल ओके बन चुका है। अब इसको हम दोबारा से हीट देंगे दोस्तों, जिससे हमारे सारे जो बॉल्स हैं वो सेंटर में आ जाएं। देखिए दोस्तों, हमारा बिल्कुल एक्यूरेट एक दफ़ा में हमारा CPU बना है। हमें दोबारा रिबॉल करने की, देखिए टेढ़ा करके देखेंगे, सारे बॉल की जो लेंथ है वो दिखाई दे जाएगी। अब हम इसको रीफिक्स करेंगे दोस्तों। ये एक ब्लैक प्रिंट रह गया है, इसको साफ़ करेंगे और अच्छे से साफ़ करके दोबारा से बिठाएंगे। थोड़ा सा पेस्ट लगा लेंगे साफ़ करने के बाद। ये देखिए दोस्तों, हल्का सा पेस्ट लगाएंगे और हम फिर से CPU को रीफिक्स करेंगे दोस्तों। रीफिक्स करते हुए भी हमारी हीट 330 होनी चाहिए, और हमारा जो एयर होना चाहिए वो 2.5 पे होना चाहिए। क्योंकि मैं जो SMD यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि DW 850 प्लस कर रहा हूँ दोस्तों। ये हमारा CPU साइज जो हमारे लोकेशन पे है वो दोस्तों, वो लोकेशन पहले ही देख लेनी है। हमें लोकेशन पे CPU को एक्यूरेट जैसे उठाया था उसी कंडीशन में बिठाना है। हीट उतनी होगी, एयर भी उतनी होगी जितनी निकालते हुए टाइम थी दोस्तों। जब हम CPU निकालते हैं ना, तो हमारे CPU निकालने की जो टाइमिंग होती है ना, वो सेम टाइम में ही हम CPU लगाते हैं दोस्तों। हमारी जो क्वालकॉम का जो CPU है वो कभी ख़राब नहीं होगा अगर आप उसको 1 मिनट 10 सेकंड के अंदर निकाल लेंगे और 1 मिनट 10 सेकंड के अंदर रीफिक्स कर देंगे दोस्तों। हमारा CPU हो गया है। अब हम इसको बोर्ड के ऊपर जो हमने टेपिंग लगाई हुई थी कवरिंग के लिए, जो हमारी जिससे हार्ड डिस्क डैमेज ना हो, उसको हमें कवरिंग को काटना है। ये गोल्डन टेप होती है, हीट रेजिस्टेंट टेप होती है, जो आजू बाजू कंपोनेंट IC लगी हुई होती हैं वो डैमेज नहीं होती हीट से। हमारा जो बोर्ड है वो ठंडा हो गया। अब हम चेक करते हैं दोस्तों कि हमारा जो काम हुआ है वो सक्सेसफुल हुआ है या नहीं। अब हम इसको चार्जिंग पे लगाएंगे दोस्तों। चार्ज लगा के हमें बाद में बैटरी को बैठाना है तो हमारा फ़ोन ऑन हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, हमारा फ़ोन तो ऑन हो गया है, लेकिन मेन काम जो था हमारा वो साउंड का था। हमारे फ़ोन में जो प्रॉब्लम थी वो साउंड की थी। साउंड हमारे नहीं आ रहे थे, इसका स्पीकर नीचे से निकल रहा है। हम बोर्ड को दोबारा से निकालेंगे
और इसके ऊपर जो इसका रिंग होता है वो बिठा के तब हम इसको चेक करेंगे दोस्तों। ऐसे हमारा स्पीकर हिलेगा। ये देखिए अच्छे से बिठा के ना पहले हम इसको इसका रिंग लगा के और तब हम इसके साउंड को चेक करेंगे। ये हमने डिस्प्ले का कनेक्टर लगाया है और बैटरी का कनेक्टर लगाने के बाद जो नीचे का रिंगर है उसको बैठा के और हम इसका जो रिंग था वो लगा के अब फ़ोन को ऑन करेंगे दोस्तों। फ़ोन को अच्छे से बिठा लें। तो ये ऊपर वाला वॉल्यूम बटन प्रेस हो रहा था उसको दोबारा से रिबूट करेंगे। फ़ोन हमारा ऑन हो रहा है दोस्तों। ये देखिए हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है और अब मैं आपको जाके साउंड चेक कराता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मैं ऐसे कंटेंट बनाता रहता हूं दोस्तों। मिलते हैं नई वीडियो में।